द इंस्पेक्टर हैड स्माइल्ड आफ्टर ही वॉज फिनिश्ड एंड पेटेड मार्गीज हेड। अब देखिए, वो जो काउंटी इंस्पेक्टर मार्गी की जो मशीन ठीक करने के लिए आया था, वो अपना काम फिनिश कर लेता है, और वर्क फिनिश करने के बाद में वो मार्गी का क्या करता है, हेड जो है वो पेट करता है। पेटेड का मतलब इधर है कि वो क्या करता है, उसके सिर पर जो है वो थोड़ा सा थपथपाता है। ही सेड टू हर मदर, इट्स नॉट द लिटिल गर्ल्स फॉल्ट। वो उसकी मदर को कहता है कि ये कोई इस छोटी बच्ची का फॉल्ट नहीं है, गलती नहीं है। मिसेस जॉन्स कौन थी, मार्गी की मदर। आई थिंक द जोग्राफी सेक्टर वॉज गियर्ड अ लिटिल टू क्विक। वो काउंटी इंस्पेक्टर कहता है कि मुझे लगता है कि ये जो जोग्राफी सेक्टर है, जो जोग्राफी का सेक्शन था, वो क्या हो चुका है, थोड़ा सा क्विक हो चुका है। मतलब उसका जो स्टैंडर्ड था, मार्गी की जो क्लास थी, उसका जो लेवल था, उसके अकॉर्डिंग नहीं था। वो थोड़ा सा क्या है, आगे के स्टैंडर्ड है, आगे जो क्लासेस है उसके अकॉर्डिंग वो क्या हो चुका था, थोड़ा सा आगे बढ़ गया था, जिसके कारण इसमें क्या आ रही थी, थोड़ा प्रॉब्लम आ रहा था। दोज थिंग्स हैपन समटाइम्स। काउंटी इंस्पेक्टर मार्गी की मदर मीन्स मिसेस जॉन्स को कहता है कि ये चीज़ें अक्सर होती रहती है। आई हैव स्लोड इट अप टू एन एवरेज 10 ईयर लेवल। मैंने इसको एक 10 ईयर लेवल, जो 10 ईयर स्टूडेंट का जो लेवल होता है उसके अकॉर्डिंग मैंने इसका स्लो अप कर दिया है, इसको सेट कर दिया है। एक्चुअली द ओवरऑल पैटर्न ऑफ हर प्रोग्रेस इज़ क्वाइट सेटिस्फैक्ट्री। कि मतलब मार्गी की जो प्रोग्रेस है, उसका जो ओवरऑल पैटर्न है वो वो क्या है, एकदम सेटिस्फैक्ट्री है, एकदम सही है। एंड ही पेटेड मार्गीज हेड अगेन। और वो फिर से क्या करता है, मार्गी के हेड को पेट करता है।